नमस्ते सबको। आज मैं आपके साथ एक छोटी सी बात शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, कई लोग मुझे पूछते हैं कि आप एक्सरसाइज नहीं करती हो। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैं रेहड़ी पे लहसुन बेचती हूँ, वहाँ पे कितना सारा वजन उठाना होता है। घर पे होती हूँ तो बहुत सारा घर का काम होता है। यार, मेरी एक्सरसाइज तो वैसे भी हो ही जाती है, और वैसे भी हम गरीब लोग हैं, हमारे पास इतने पैसे भी नहीं होते कि हम जिम में जाके एक्सरसाइज कर सके। वैसे ऊपर वाले की दया हो जाती है कि हम फिर भी स्वस्थ रहते हैं। दोस्तों, रोज का रूटीन यही होता है मेरा, रेहड़ी पे लहसुन बेचना, घर आके फिर काम करना। आपको पता है, जब सोती हूँ ना तो सुबह तक मैं उठती ही नहीं हूँ, इतनी नींद आ जाती है। गरीब की जिंदगी ऐसी ही होती है साहब।